सब्सक्राइब कीजिए माय चैनल को इस सब्सक्राइब के बटन पे जाकर और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट जानकारी सबसे पहले पाने के लिए। नमस्कार मित्रों, संदीप ज्ञान चैनल में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आपको एलडीसी की जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट की जो वैकेंसी निकली थी उसके टाइपिंग ज्ञान की डेट संबंधित, तो अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाएं ऐसी लेटेस्ट जानकारी सबसे पहले पाने के लिए। तो चलते हैं आज के इस वीडियो पे। तो ये जो नोटिस निकल के आया है वो है एलडीसी हाई कोर्ट की जो एलडीसी की एग्ज़ाम थी उसकी जो टाइपिंग संबंधित जो नोटिस निकल के आया है, इसमें लिखा गया है कि जो टाइपिंग टेस्ट होगा वो जयपुर में होगा और मंडे 30/10/2017 टू 2/11/2017 तक ये टाइपिंग टेस्ट जयपुर में होगा। और इसकी जो एडमिट कार्ड है अलग से इसकी जो ऑफिशियल आधिकारिक वेबसाइट है उस पर अपलोड कर दिए जाएंगे। मतलब कोर्ट शोन एडमिट कार्ड जारी कर देगा। तो ऐसा माने कि करीबन 30 दिन बाद 28 के लगभग ये टाइपिंग जो टेस्ट शुरू हो जाएगा। तो इसकी टाइपिंग की जो स्पीड है वो आपको नोटिफिकेशन में बताया गया है, एक बार नोटिफिकेशन देख सकते हैं आप।